केबल ट्रे का रिड्यूसर के बारे में बताने वाला हूँ, साइज दिखाने वाला हूँ कितने कितने के कहाँ पे यूज होता है। तो चलिए वीडियो में बने रहे। ये देखिए हमारे पास है केबल रिड्यूसर। ये साइज मैं आपको बता रहा हूँ। ये 200 बाई 100 है। तो ये किस तरह लगाया जाता है मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह लगता है ये देखिए हमारे पास केबल ट्रे है। इसको इस तरह लगाते हैं। ये आपको लगा के दिखाता हूँ। इसको इस तरह लगाते हैं, ये देख सकते हैं लगता है। सकते हैं और पीछे से इस तरह दिखता है ये। तो इस तरफ हो गया 200 बाई 100, मतलब 10 सेंटी का इधर 20 सेंटी का। अब आपको मैं साइज बताऊंगा कि कितने कितने की है रिड्यूसर, ठीक है। ये देख सकते हैं आप 200 बाई 300 है ये ट्रंकिंग। ये केबल ट्रे की, ये देख सकते हैं केबल ट्रे की रिड्यूसर जो है 200 बाई 300 का। तो इसी तरह मैं सारे आपको दिखाऊंगा कि कितने कितने का है। ये जो है केबल ट्रे में जॉइंट में काम आता है, जहाँ केबल ट्रे जॉइंट करना होता है ना उसमें काम आता है। तो इस तरफ देखिए 200 बाई इधर 200 का है, इधर जो है 300 का है। ये देख सकते हैं ये हमारे पास रिड्यूसर है 100 बाई 150, मतलब 15 सेंटी इस तरफ है, 10 सेंटी इस तरफ, ठीक है। अब मैं दूसरा आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं आप हमारे पास 200 बाई 60, मतलब 60 सेंटी इधर का है और 20 सेंटी इधर का है, ठीक है। ये रिड्यूसर जो है एक देख सकते हैं। इस तरफ जो हमारे पास जो है लगेगा 20 सेंटी का केबल ट्रे, इस तरफ जो है 60 सेंटी का लगेगा। तो चलिए आपको मैं दूसरा भी दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं हमारे पास जो है 20 सेंटी का रिड्यूसर है, 20 बाई 45, मतलब ये देखिए 45 सेंटी का है और ये 20 सेंटी का है, ठीक है। तो मैं अब दूसरा दिखाता हूँ आपको। इसमें पिच लगाया जाता है, इसमें केबल ट्रे जॉइंट किया जाता है, ठीक है दोस्तों। तो मैं आपको दूसरा दिखाता हूँ। तो हमारे पास 300 बाई 60 है। तो इसमें फ़र्क क्या है जो पहले मैं आपको दिखाया था, पहले जो दिखाया था तो इसका ये जो हाइट था इसका वो 5 सेंटी था, इसमें 10 सेंटी है, देख सकते हैं रिड्यूसर में, ठीक है। तो मैं आपको दूसरा दिखाता हूँ। हमारे पास है रिड्यूसर 100 बाई 100, 100 बाई 100, ठीक है, मतलब 10 सेंटी का तीनों तरफ है। ये 3 टर्मिनल है, देख सकते हैं 5 सेंटी का। इसकी मोटी ये इसका हाइट है 5 सेंटी की, ये देख सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दूसरा भी दिखाता हूँ। ये है 200 बाई 200 बाई 200, 3 टर्मिनल है रिड्यूसर केबल ट्रे की, मतलब इस तरफ 200 का है, इस तरफ भी 200, इस तरफ 200, मतलब 3 तरफ जो है केबल ट्रे इसमें ज्वाइन हो सकता है। जहाँ पे टर्निंग आता है ना, तीन तरफ जाने के लिए वहाँ पे ये यूज होता है। तो चलिए मैं आपको दूसरा दिखाता हूँ। ये देखिए 300 बाई 3 3 टर्मिनल है ये रिड्यूसर। इसका भी वही है, बस साइज बड़ा है, हिसाब वही है, इसका साइज बड़ा है ये, ठीक है। तो आपको नेक्स्ट मैं दिखाता हूँ दूसरा। ये देख सकते हैं हमारे पास है रिड्यूसर बड़ा, ये 90 है, ठीक है, देख सकते हैं ये 90 है। इस तरफ जो है 60 बाई 60 का है, मतलब 60 सेंटी इस तरफ, 60 सेंटी उस तरफ, ठीक है, ये देख सकते हैं आप। इसका जो है कलर जो है तो 10 सेंटी का है। ये जो इसका हाइट जो है 10 सेंटी की है। ये हमारे पास देख सकते हैं 3 टर्मिनल है रिड्यूसर, मतलब तीनों तरफ जो है आप कनेक्शन कर सकते हैं केबल ट्रे की। तो इस तरफ जो है 45 सेंटी 45 सेंटी 45 सेंटी, ठीक है दोस्तों। तो इसी तरह मैं आपको नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा, आपको दिखाऊंगा कि किस तरह केबल ट्रे लगाया जाता है, हाफ साइड कटिंग किस तरह होता है, कहाँ कहाँ पे यूज होता है।
फिर अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। आपको मैं जहाँ जहाँ जॉइंट है वो मैं आपको दिखा दूंगा, किस तरह जॉइंट कहाँ पे होता है, किस तरह लगता है। ठीक है, ये देख सकते हैं रिड्यूसर लगा हुआ है 45x45, जो मैं आपको वीडियो में दिखा रहा था। ये देखिए 3 तरफ लगा हुआ है, 3 टर्मिनल। ये देखिए मैं वीडियो में आपको दिखा रहा था, ये 45x300 का है, जो बताया मैंने आपको वीडियो में। ये देख सकते हैं रिड्यूसर केबल ट्रे में लगी हुई है। ये देख सकते हैं 300x200 का लगा हुआ है, मतलब 30 सेंटी जो है इस तरफ है और 20 सेंटी इस तरफ है ये रिड्यूसर। ये देखिए हमारे पास लेंटी लगा हुआ है 45 सेंटी का केबल ट्रे की रिड्यूसर। ये देखिए 90 लगा हुआ है, ठीक है, 200 की। ये रिड्यूसर है 200x100 का, मतलब 10 सेंटी का। इस तरफ 200 का है, ये देख सकते हैं केबल ट्रे में। तो मैं आपको अगला वीडियो ला के दिखाऊँगा केबल ट्रे किस तरफ फिटिंग किया जाता है। तो हमारा वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, किसी नेक्स्ट वीडियो में।